क्या ज़बरदस्त अल्टीमेट गेमिंग पीसी बन के आया है। ये हमारे कस्टमर की डिमांड पे मेरे इंजीनियर रविंदर ने बनाया है। आप सिस्टम की कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे और उसकी परफॉर्मेंस देखेंगे तो यकीन मानिए आप हिल जाएंगे, इतना बढ़िया पीसी है ये। इसके अंदर प्रोसेसर है Core i7 दैट टू 14 जनरेशन का। रैम इसमें 64 GB की है, DDR5 1 टेराबाइट का SSD डला हुआ है और इसके अंदर 8 GB का लिक्विड फैन है। मदरबोर्ड है इसके अंदर 2790 और तो और ग्राफिक कार्ड है 40/60 एनवीडिया का ग्राफिक कार्ड। अब इसके अंदर जो आप गेम खेलेंगे दैट विल गिव अल्टीमेट ग्राफिक्स परफॉर्मेंस। आप भी चाहते हैं आपका पीसी बजट के अंदर बन जाए तो क्लासिक नेटवर्क एंड कंप्यूटर पर DM करिए।